हेलो एंड वेलकम साथियों जेके एसएसबी की तरफ से बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन अभी रिलीज कर दी गई है। इस नोटिफिकेशन में क्या बताया गया है चलिए देखते हैं। जो साथी नए जुड़े हैं इस चैनल पर उनसे गुजारिश करेंगे प्लीज़ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप दोस्तों को सबसे पहले मिल सके। चलिए जी, इस नोटिफिकेशन में बताया गया है कि जिन दोस्तों ने जेके एसएसबी इलेक्शन असिस्टेंट के लिए एग्जामिनेशन देने हैं उनके जो टाइपिंग टेस्ट है उनकी डेट जो है अनाउंस कर दी गई है। चलिए इस नोटिफिकेशन में क्या बताया गया है कि जो जम्मू बेस्ड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो टाइपिंग टेस्ट का एग्जामिनेशन होगा, जो टाइपिंग टेस्ट का स्किल टेस्ट होगा वो आपके पास 14 फरवरी को देखने को मिलेगा। और इसके संबंध में जो स्टूडेंट्स 14 फरवरी को एग्जामिनेशन देने जाएंगे उनके लिए जो एडमिट कार्ड्स हैं वो 11 फरवरी 2022 में जो है इस दिन से आप अपने एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड कर सकेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। जिन दोस्तों ने जेके एसएसबी इलेक्शन असिस्टेंट के लिए एग्जामिनेशन फॉर्म भरे हैं तो उनके लिए जो आपके पास टाइपिंग टेस्ट है उनकी डेट्स अनाउंस कर दी गई हैं। अगर आप जम्मू से बिलोंग कर रहे हैं, जम्मू से आपने फॉर्म फिलअप किया जम्मू डिवीज़न से, तो जम्मू डिवीज़न के जो दोस्त हैं उनके लिए एग्जामिनेशन की डेट जो है 14 फरवरी को रखी गई है और उनके जो एडमिट कार्ड्स हैं वो आप 11 फरवरी को डाउनलोड कर सकेंगे। चलिए जी, इसी तरह आगे बढ़ेंगे सर। सेम चीज़ जो है आपके जेके एसएसबी जम्मू डिवीज़न के दोस्तों के लिए बोली गई है कि उनके उन दोस्तों के एग्जामिनेशन जो हैं उनके भी टाइपिंग टेस्ट जो है 14 फरवरी से देखने को मिलेंगे और सेम जो आपके पास एडमिट कार्ड्स जो हैं 11 फरवरी से आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो जिन दोस्तों ने जेके एसएसबी जून इलेक्शन असिस्टेंट जूनियर स्केल के लिए फॉर्म भरे हुए हैं उनके जो स्किल टेस्ट हैं डायरेक्ट जो टाइपिंग टेस्ट हैं, अगर आप जम्मू डिवीज़न से बिलोंग कर रहे हैं या आप कश्मीर डिवीज़न से बिलोंग कर रहे हैं तो आपके जो एग्जामिनेशन की डेट है वो 14 फरवरी रखी गई है। 14 फरवरी की आपकी एग्जामिनेशन है और 11 फरवरी से आप अपने जो एडमिट कार्ड हैं वो डाउनलोड कर सकेंगे। चलिए सर, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि हर एक स्टूडेंट जिन्होंने इस एग्जामिनेशन के लिए फॉर्म भरा है उन तक ये वीडियो ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। वीडियो देखने के लिए आप दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया करते हैं। थैंक यू, थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग।